तो दोस्तों ये है BMW X3 इंजन असेंबल करने का पार्ट 11। तो जैसे कि आप सब देख पा रहे हैं, यहाँ ऊपर का जो हेड है वो फिटिंग हो चुका है और एग्जॉस्ट सिस्टम का कुछ पार्ट फिटिंग हुआ है। तो आज हम इसमें जो है इनटेक का पार्ट फिट करेंगे और ऑयल कूलर का पार्ट फिट करेंगे। तो चलिए देखते हैं वीडियो में आगे तो कैसे हम इसको फिट करते हैं। तो ये रहा इसका इनटेक सिस्टम को हमने अच्छे से क्लीन करवा लिया है और इनटेक सिस्टम क्लीन होने के बाद ये पूरा रेडी है फिट होने के लिए। और यहाँ पे देखिए आगे से और पीछे। और ये रहा ऑयल कूलर, ये ऑयल फिल्टर बेस भी होता है और इसके साथ ऑयल फिल्ड कूलर अटैच होके रहता है इसमें। तो आज ये दोनों फिट होगा। चलिए वीडियो तो फिर आखिर तक ज़रूर देखें और ऐसे ही कार नॉलेज वाले वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।